एक जंगल में बंदर और हाथी बहुत अच्छे दोस्त रहते थे। बंदर पेड़ पर चढ़कर आंवला तोड़ लाता और दोनों मिलजुल कर खाते थे। एक दिन एक उल्लू आया और बोला, मैं भी तुम्हारा दोस्त बनना चाहता हूं। बंदर ने मना किया, लेकिन भोले हाथी ने उसे दोस्त बना लिया। कुछ दिन बाद बंदर और हाथी बगीचे में आम तोड़ रहे थे। तभी चालाक उल्लू ने जाकर बगीचे वाले को शिकायत कर दी। बगीचे वाला गुस्से में आया और दोनों को बहुत मारा। बंदर और हाथी रोने लगे, क्योंकि धोखा उसी उल्लू ने दिया था जिसे उन्होंने दोस्त बनाया था। और हाथी बोला, हम इसलिए पिट गए क्योंकि तुमने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।